Good morning, Jai Bhagwan. Dear parents, teachers, and students, welcome to our Independence Day celebration. Today, we gather to honor the freedom that our forefathers fought so valiantly to secure. This day is a reminder of the sacrifices made and the resilience shown by countless heroes who paved the way for the India we know today. It is not just a celebration of our independence but a call to each of us to take responsibility for the continued progress and the unity of our nation. तिरंगे की शान न जाने देंगे, अपने देश की आन न जाने देंगे, जान देंगे वतन के वास्ते पर भारत का सम्मान न जाने देंगे. We are fortunate to live in a country rich in culture, diversity and history. As we celebrate, let us instill in our students the value of patriotism, unity and integrity. They are the future torch bearers of our nation, and it is our duty to guide them towards becoming responsible citizens. I extend my deepest gratitude to all who have contributed in making this day special. Let us all come together to make this celebration a memorable one, honoring the legacy of our great nation. Happy Independence Day to all. Jai Hind. मैं उस देश की नागरिक हूँ जहाँ छत्रपति शिवाजी महाराज और सम्राट अशोक जैसा राजा था। मैं उस देश की नागरिक हूँ जहाँ हर 50 मील पर रूप, पहनावा और मजहब बदल जाता था। मैं उस देश की नागरिक हूँ जहाँ हर डाल पर सोने की चिड़िया को पाया जाता था। मैं उस देश की नागरिक हूँ जिसे अपने भूगोल के पहले समस्त ब्रह्मांड का भूगोल नजर आता था। A very cheerful morning, Honorable Trustee Member Kamlesh Sir, Principal Hina Ma'am, Patel Sir, teachers, parents, students. Today we are celebrating 15 August. So, are you ready? जैसे थे वैसे Get ready for flight song. विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा. विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा. विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा. प्रेम सुधा बरसाने वाला, वीरों को हर्षाने वाला. मातृभूमि का तन मन सारा. विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा. विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा. आओ प्यारे वीरों आओ, देश क्रम पर बलि बलि जाओ. देश धर्म पर बलि बलि जाओ. आओ प्यारे वीरों आओ, देश धर्म पर बलि बलि जाओ. एक साथ सब मिलकर गाओ.
my color is pink. Thank you, Jai Bhagwan. I am a yellow in color. Thank you, Jai Bhagwan. I am a peacock. I am national bird of India. I have beautiful feathers. Thank you, Jai Bhagwan. I am national animal of India. The Bengal tiger is found in India, Bangladesh, Pakistan, Nepal, Bhutan and south of China. The Bengal tiger is yellow and light green, light orange in color. The Bengal tiger is very dangerous. Thank you. Standard class. I am an elephant. I live in jungle. I am big animal. I am national heritage animal. Thank you. My name is Moksh. I am the Indian flag. I am national flag of India. The Indian flag is called Tiranga. It has three colors: orange, green, and white. In its middle, a wheel with the same diameter as the white band and 24 spokes. Good morning, Jai Bhagwan. I am Lakshmi Bai. मैं मेरी झांसी लड़ूंगी. राठोड अलका, class 7. बेलदा रुद्र, class 7. पटेल उमंग, class 6. चौहान जमिनी, class 11. હાથમાં તલવાર લઈ તાગે કસુંબો કંઠનો લલકાર થઈ ગાજે કસુંબો હાથમાં તલવાર લઈ તાગે કસુંબો કંઠનો લલકાર થઈ ગાજે કસુંબો રક્તમાં ઘોળી કસુંબો અંગ પર છોડી કસુંબો સિંદૂરી શણગારમાં સાજે કસુંબો હા કસુંબો સિંદૂરી શણગારમાં સાજે કસુંબો હા કસુંબો હા શહીદી રંગ છે આજે કસુંબો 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 સિંદૂરી શણગારમાં સાજે કસુંબો હા કસુંબો હા શહીદી રંગ છે આજે કસુંબો હા કસુંબો સિંદૂરી શણગારમાં સાજે કસુંબો હા કસુંબો હા શહીદી રંગ છે આજે કસુંબો હા કસુંબો बावड़ा नंदी सरी का थाप थी मेरी घंटा खेलता
त्रिलोक गंगा खेलती नारी चे अंबा रेशमा माझी कसुंबो आँखमा आजी कसुंबो रेशमा माझी कसुंबो आँखमा आजी कसुंबो आवता वावड वखत वाचे कसुंबो हा कसुंबो आवता वावड वखत वाचे कसुंबो हा कसुंबो केसरी किन ख्वाब मां नाचे कसुंबो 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 केसरी किन ख्वाब मां नाचे कसुंबो हा कसुंबो हा शहीदी रंग छे आजे कसुंबो हा कसुंबो केसरी किन ख्वाब मां नाचे कसुंबो हा कसुंबो हा शहीदी रंग छे आजे कसुंबो हा कसुंबो तू खुद की खोज में निकल तो किस लिए हताश है। तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। जो तुझसे लिपटी बेड़ियां समझना इनको वस्त्र तू, जो तुझसे लिपटी बेड़ियां समझना इनको वस्त्र तू। ये बेड़ियां पिघाल के बना ले इनको शस्त्र तू, बना ले इनको शस्त्र तू। तो खुद की खोज में निकल तो किस लिए हताश है। तो चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, समय को भी तलाश है। चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी। चरित्र जब पवित्र है तो क्यों है ये दशा तेरी। ये पापियों को हक नहीं कि ले परीक्षा तेरी, कि ले परीक्षा तेरी। तो खुद की खोज में निकल तो किस लिए हताश है। तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है। जला के भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है, जला के भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है। तू आरती की लौ नहीं, तू क्रोध की मशाल है, तू क्रोध की मशाल है। तो खुद की खोज में निकल तो किस लिए हता। आज से अब से आन मेरी मैं तुमको ना छूने दूंगी। जान को चाहे चलनी कर दो, मान को ना छूने दूंगी। आज से अब से आन मेरी मैं तुमको ना छूने दूंगी। जान को चाहे चलनी कर दो, मान को ना छूने दूंगी। छू के देखो दिल मेरा, तुम्हें दिल में अपने भर लूंगी। पर छेड़ के देखो तुम मुझको, मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी। मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी। तुमको नहीं छोड़ूंगी। मर्दों वाली बात कह के मुझे भेड़ समझ के बेचोगे। उन बाजारों में तेरी मैं नस्लों को मिटा दूंगी। जिस दुनिया में माँ बहने रिश्ते नहीं हैं, काली हैं, उस दुनिया
दुनिया से मर्यादा के रिश्ते सारे तोड़ूंगी। कदम मिला के देखो तो मैं साथ में तेरे चल दूंगी, पर छेड़ के देखो तुम मुझको मैं तुमको नहीं छोड़ूंगी। गंगा जमुना मेरी आंखें, मैं नए भारत का चेहरा। मैं कल भी था, मैं आज भी हूं, मैं नवयुग का अंदाज भी हूं। सारी दुनिया का घर मुझ में, इस मिट्टी का आदर मुझ में, मैं देशभक्त भी गहरा हूं। मैं नए भारत का चेहरा, मैं नए भारत का चेहरा। मैं बेटी की मुस्कान में हूं, मैं नारी के सम्मान में हूं। मैं बेटी की मुस्कान में हूं, मैं नारी के सम्मान में हूं। विज्ञान में और किसान में हूं, हर वीर में और जवान में हूं। मैं सीमाओं का पहरा हूं, मैं नए भारत का चेहरा हूं। मैं नए भारत का चेहरा हूं, मैं नए भारत का चेहरा हूं। अब चांद पे पांव जमाना है, सूरज से आंख मिलाना है। एक नया सवेरा लाना है, संकल्प नया दोहराना है। न ठहरा था, न ठहरा हूं, न ठहरा था, न ठहरा हूं। मैं नए भारत का चेहरा हूं, मैं नए भारत। माटी पुकारे तुझे, देश पुकारे, आजा रे अब आजा रे। भूले हम राहे हमें राह दिखा दे, आजा रे राह दिखा दे। ऐनक पहने लाठी पकड़े चलते थे वो शान से, जालिम कांपे थर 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 सुनकर उनका नाम रे। हो पद था उनका छोटा सा और सरपट उनकी चाल रे। दुबले से पतले से थे वो चलते सीना तान के। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जट्टा पगड़ी संभाल होए, पगड़ी संभाल जट्टा पगड़ी संभाल होए। तेरा जाए, तेरा ना जाए माल जट्टा पगड़ी संभाल होए। तोड़ गुलामी की जंजीरें, बदल के तू अपनी तकदीरें। पड़ जा ऐसा इनके पल्ले, कर दे इनकी पल्ले पल्ले। तोड़ गुलामी की जंजीरें, बदल के तू अपनी तकदीरें। पड़ जा ऐसा इनके पल्ले, कर दे इनकी पल्ले पल्ले। पल्ले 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 पल्ले
ये शुभ दिन है हम सबका, लहरा लो तिरंगा प्यारा। कुछ याद उन्हें भी कर लो, कुछ याद उन्हें भी कर लो, जो लौट के घर ना आए। ये मेरे वतन के लोगों, जरा आँखों में भर लो पानी। जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। ए मेरे वतन के लोगों, जरा आँखों में भर लो पानी। जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। इसलिए सुनो ये कहानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। जब घायल हुआ हिमालय, खतरों में पड़ी आजादी। जब घायल हुआ हिमालय, खतरों में पड़ी आजादी। जब तक की सांस लड़े वो, जब तक की सांस लड़े वो, फिर अपनी लाश बिछा दी। संगीन पे माथा धरते हो गई अमर बलिदान। जो शहीद हुए उनकी जरा याद करो कुर्बानी, जरा याद करो कुर्बानी।
The people live in India are called Indians. The people of India call India Bharat Mata. The land of the village are very fertile where people do farming. India has a huge diversity of language and culture. There are vast of deserts, green forests, rivers, great oceans and mountains. India is our mother and we feel proud to be Indians. This is my symbols and we are